दुनिया में सभी लोग एबनॉर्मल पैदा हुए, लेकिन यहाँ सिर्फ एक ही आदमी जो नॉर्मल है, परंतु यहाँ के लोग उसे पसंद नहीं करते क्योंकि उनकी नजर में वो असामान्य है। पर उस आदमी का इस दुनिया में जीना तो सवार हो चुका है क्योंकि यहाँ उसे अपने लिए कोई लाइफ पार्टनर नहीं मिले, इसलिए वो ऑपरेशन करवाकर बाकियों की तरह असामान्य बनने का फैसला करता है। डॉक्टर ऑपरेशन से उसके लुक को दूसरों की तरह बदलने वाला है, लेकिन अस्पताल में उसके बाजू वाले बेड पर उसे एक लड़की मिली जो उसी की तरह बिल्कुल नॉर्मल थी, लेकिन वो भी उसी की तरह परेशान होकर भी खुद को बदल कर बाकियों की तरह बनना चाहती है। पर अब एक दूसरे को मिलने के बाद दोनों ने ऑपरेशन का प्लान कैंसिल कर दिया। अब वो दोनों साथ मिलकर वो काम करते हैं जो इस दुनिया के लोग नहीं कर सकते, और वो काम है जूते के फीते को सही से बांधना। लेकिन एक दिन उन्हें इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन भी मिला। उन्होंने एक ऐसा जूता बनाया जिसमें फीता बांधने की जरूरत ही नहीं। उनके इस आविष्कार से अब बाकी असामान्य लोग भी उन्हें